हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आपको इतने सारे साउंड इफेक्ट्स दूंगा, कहीं और आपको भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इन्हें डाउनलोड करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। गाइस, वीडियो को स्किप मत करना। साउंड इफेक्ट्स कैसे यूज़ करने हैं ये आगे वीडियो में देख लें।